सेम है ना। हेलो फ्रेंड्स, मेरा मेरा नाम मायरा है और आज हम करने वाले हैं अपनी न्यू डॉल की अनरैपिंग। ये इसका हेड है और ये क्राउन है और ये इसके इयररिंग्स है और ये इसका नेकलेस है और ये इसका ब्रेसलेट है। चलिए अब इसे खोलते हैं। देखिए कितनी न्यू लग रही है। चलिए अब हम इसे खोलते हैं। पैर चलो अब इसको खोलना स्टार्ट। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका ताज, इसका क्राउन नहीं है। ये इसकी हेड खुल रही है, हेड ओपन हो रही है। हेड ये ओपन करो जी, ये ना ओपन। देखिए फ्रेंड्स, हमारी डॉल, माय न्यू डॉल। ये इसकी एक्सेसरीज है। देखिए फ्रेंड्स, ये है ये इसका ब्रेसलेट है। और देखिए ये इसका ब्रेसलेट है जो आपको लग रहा है। ओह ये मेरा ब्रेसलेट, ये तो दो ब्रेसलेट है। देखिए ये इसके इयररिंग्स, ये तो दो ब्रेसलेट है। अब देखिए ये कैसे अब लगती है। हैट खोलेंगे। देखिए गाइस, दोस्तों मैं हैट खोल दूंगी और ये हैट खुल रही देखिए है फ्रेंड्स, और ये अब हैट खुल रही है। कैसे इसका नाम स्पार्कल गर्ल है। देखिए इसके बॉक्स पे भी लिखा हुआ है इस तरह। स्पार्कल, SAPAR।